राम राम भाइयों, आज हम जा रहे हैं अपनी गाड़ी में एलॉय व्हील डलवाने पलवल साइड में। तो पहले जाएंगे, गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो रहा है, पेट्रोल डलवाएंगे, उसके बाद अपनी गाड़ी के अंदर व्हील डलवाएंगे। बाकी इंफॉर्मेशन जो है आपको वहाँ पहुँच के देते हैं, क्या प्राइस है, क्या है, जो भी है। ओके, भीड़ है इस पर, आगे डलवा लो। हीरे बोल टिकमाऊंगा गली गेड़े तेरे लाऊंगा हुण धुप देखदा ए नाही शां हाल ये हम पहुंच गए हैं, पलवल में आए हैं हम, ये एलॉय व्हील डलवाने गाड़ी में। ये शॉप है अपनी, अभी गाड़ी लगाते हैं तो फिर देखते हैं और फिर बात करते हैं क्या हिसाब किताब है, क्या है क्या नहीं है। ये अपनी एलॉय व्हील की शॉप है। इसके विलेज में बेस्ट कौन सा रहता है? विलेज में 17 बेस्ट है, 18 बेस्ट है। आप गाड़ी में ले रहे बेस्ट सही कौन सा है? ठीक है ज़्यादा। इसमें ब्लैक हाँ 34। टायर साइज है 215 R 60-17। कंफ्यूज है हम लोग थोड़ा सा कि इसमें ये वाले ज़्यादा बेटर लग रहे हैं या फिर ये वाले। नहीं, बहुत टाइम बाद दिल की एक तमन्ना पूरी होती हुई एलॉय व्हील लगने की। ये भाई लगा रहे हैं। ये भाई पहले वाइट पेंट करते हैं, पूरी फिनिशिंग के साथ पेंट हो रहा है बढ़िया तरीके से। गाड़ी पे तो नहीं आएगा ना पेंट भैया? गाड़ी पे नहीं आएगा। व्हील बैलेंसिंग, कलर च चीजां दो लब्बियां एक खून दूजा वंग तेरी लाल रंग दी जट दी ब्लैक लाइफ विच गोरीए पहली चीज आई है तू चिट्टे रंग दी जट दी ब्लैक लाइफ विच गोरीए पहली चीज आई है तू चिट्टे रंग दी जट दी ब्लैक लाइफ विच गोरीए पहली चीज आई है तू चिट्टे रंग दी होए रीलां ते पूरे 1.5-2 लाख लाउंदे लाए व्हीलां ते ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਸਾਲੇ ਲੋਕ ਵੀ ਮਚਾਉਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਸੋਹਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਸੋਹਣੇ